नमस्कार दोस्तों, अगले साल यानी 2026 से हम अपना डेयरी फार्म स्टार्ट करने वाले हैं और उसकी तैयारी आज ही से हमने स्टार्ट कर दी है, क्योंकि आज हम लगा रहे हैं ऑस्ट्रेलियन रेड जाइंट और सुपर नेपियर घास। आने वाले टाइम में मैं अपनी पूरी डेयरी फार्म की जर्नी शेयर करूंगा और आज है पहला दिन, तो मैं आज आपको दिखाता हूँ कि इनको कैसे लगाते हैं। तो सबसे पहले हमने एक ये लाइन खोद लिए और ये हम 2 फीट के डिस्टेंस पर खोद रहे हैं। उसके बाद हम ये अपनी स्टिक है जो हमने रघुवीर फार्म से मंगवाई है, उसको हम इसको अंदर डालेंगे। ये इस तरीके से कुछ मैंने अंदर प्लेस कर दी है और उसके बाद हम पूरा इसके ऊपर खाद डाल के इसको पूरा बंद कर रहे हैं। उसके बाद हम इसमें पानी लगा देंगे ताकि अच्छे से उगना स्टार्ट हो जाए।